ये देखिए दोस्तों, अगर हम कॉलम की कास्टिंग कर रहे हैं, कास्टिंग करने से पहले हमने ये जांच लेना है हमारा सरिया बिल्कुल सही है या नहीं है, यानी दोनों साइड से इसका जो डिस्टेंस है, ये बार वाला जो कवरिंग होनी है वो पूरी प्रॉपर तरीके से है या नहीं है। इसके लिए हमने कवर ब्लॉक लगा के रखने हैं। कवर ब्लॉक गिर जाते हैं भाई, कवर ब्लॉक इस प्रकार सरिये से बांध दे ताकि ये हिलाते समय यानी साउल करते समय फर्मे का ये हिले ना, और सरिया भी हमारा फर्मे के साथ ही साउल में हो जाए। तो इस प्रकार की वीडियो देखने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को फॉलो जरूर कर लो। धन्यवाद।